इससे जो आज का मोस्ट कोड होने वाला है वो है DAPP, ठीक है। तो डी का है वो डैश डॉट डॉट, फिर ए का होगा डॉट डैश, फिर पी का होगा डॉट डैश डैश डॉट, फिर डॉट डैश डैश डॉट। और ये आज का मोस्ट कोड होने वाला है। ऐसी ही मोर इंफॉर्मेटिव वीडियो के लिए आप मेरे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लें। उसका लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ऐसे ही मोर फ्री अर्निंग बोर्ड्स के बारे में मैं आपको वहाँ पे बताता रहूँगा, तो आप उस चैनल को लाजमी से ज्वाइन कर लें।